लो बई बोल्ट रेडी स्टार्ट कर लिया आपां अज ये आह वाले नाट फ्री होया आह वाला नाट एक दो जाड़े हुआ है सैट कराना है बाकी तुहानू मिलते उत्थे जाके लो वे गाइस आप बोल्ट लैके निकल चुके हैं तुहानू मिलते हैं शॉप से जाके सैट करवाने फिर तुहानू मिलते हैं फुल ब्लॉग भी आऊँगा गाइस सर्विस हो गई सर्विस ही कराती है गाइस आप चक के बोल्ट दी लाख रुपया लगना तैयार किया सी आप अच्छा जी वो फिर चल गया बाहर मुंडा भाई 15 दिन ले आया थी रुपया 70,000 लग गया अच्छा जी